हेलो। तो कैसे हैं आप? आज हम आपके लिए लेके आए हैं गलत सीन से भरे गेम प्ले वीडियो में। तो हम जा रहे थे पचंकी और यहाँ पे दो स्क्वाडें हैं और आते ही हमें सबसे पहले मिलती है शॉटगन, जो आज तक कभी हमसे सही चली नहीं। और शॉटगन मिलता ही बहुत ज़्यादा हमारे सामने आ जाते हैं। चलो फिर, किल तो हम जाने नहीं देते यहाँ से। और रीलोड कर रहा था एक बंदा सामने से ही यहाँ पे 45 चला रहा था। तो अब देखो फिर इसे कैसे मारते हैं। इसको नॉक करने के बाद इसका टीममेट पीछे से फायर देता है बैरल की। तो वहाँ मुझे यहाँ पे 45 चाहिए थी, लेकिन ये बाइजन उठा लिया हमने और इसमें भी एमो नहीं थी। और हमारे एक नंबर टीममेट के पास वहाँ बंदे थे, तो हम चलते हैं ज़रा उसकी हेल्प करने, थोड़ी एमो वगैरह इकट्ठी कर लेते हैं, उसके बाद चलते हैं। तो यहाँ से मैं देख रहा था कि एनिमी है कहाँ, तो मेरा उसके आगे है। तो हम फिर यहाँ से हम लोग बड़ी फाइव उठाते हैं। शॉटगन कितनी देर तक चलाएंगे, बस इतनी बढ़िया जल्दी हम और वैसे ही बड़ी फाइव उठते हैं। अब यहाँ देखना है बंदा बैरल की पीक ले रहा था यहाँ पे, ये देखो। तो इसकी भी हमने पेटी बना दी है। और फिर हम करते हैं रश। मेरे टीममेट ने तो उसे मार दिया और हमने सोचा कि उससे बैरल ले लेंगे, लेकिन हमारे टीममेट पहले ही लूट चुके थे। तो हमने कहा चलो फिर हम भी 45 गेम में उठा लेते हैं। और यहाँ पे मैं हील कर रहा था, तो पीछे से फुटस्टेप आते हैं मेरे को बहुत ज़्यादा ये। आपको पता ही है हम किल तो अपना जाने नहीं देते। उसके बाद यहाँ मेरा टीममेट नॉक हो जाता है। और सबसे पहली गलत सीन तो यहाँ होता है कि मैं यहाँ फाइट ले रहा होता हूँ और एक स्क्वाड हाउस से मेरे टीममेट को खा जाता है। ये देखो, ये स्क्वाड हाउस से फायरिंग करने लगा हुआ। तो यहाँ देखना, वो मैं रिवाइव करने जाता हूँ तो मेरे टीममेट को खा जाता है पूरे। ये देखो, तो अब स्क्वाड हाउस वाले को भी देखना पड़ेगा। चलो फिर, यहाँ पे पहले बॉट था। अरे चंकी में और बॉट ना है, ऐसा हो नहीं सकता। तो चलो स्क्वाड हाउस वाले पे देखते हैं। तो यहाँ देखना, स्क्वाड हाउस वाले ने क्या ही नशे किए होते हैं। मतलब कि सस्ते नशे जो होते हैं ना, वो किए होते हैं ये स्क्वाड हाउस वाले ने। अब देखना, आपको भी पता लग जाए कौन से नशे किए होते हैं। तो अब चलते हैं उस पर रश करने। यहाँ से तो दिख नहीं रहा था, वो हम रश करने चले जाते हैं। और यहाँ देखो, जैसे ही हम अंदर आते हैं वो ऊपर बॉल बना देता है, यानी आइस बॉल। देखो मतलब इसमें कितने सस्ते नशे किए होते हैं ना, कि इसे पता ही नहीं है कि मैं यहाँ खड़ा हूँ और इसे कुछ नहीं पता होता। तो देखो, उसने नीचे जंप किया है। अब देखना, मतलब क्या ही नशे हैं इसके।
फायरिंग कर रहा हूँ वो मेरे तरफ रिएक्ट ही नहीं कर रहा है, वो उसे वो बॉट मारने है अभी जी तक। मतलब इतने नशे कि उसे मैं दिखा ही नहीं कि मैं वहाँ खड़ा हूँ, मैं फायरिंग कर रहा हूँ। तो इसे भी तो मार दिया, उसके बॉट का किल भी चोरी कर लेंगे। चलो अब तो अब यहाँ से जा रहे होते हैं रिजॉर्ट, थोड़ी एमओ वगैरह लूटते हैं, फिर उसके बाद चलते हैं रिजॉर्ट। तो हम रिजॉर्ट जा रहे थे, लेकिन आप देखना रिजॉर्ट में कोई एनिमी नहीं था, ना रिजॉर्ट था, ना अपार्टमेंट्स में कोई बंदा नहीं मिला, स्कूल में कोई एनिमी नहीं था। मतलब क्या ही गलत सीन हो गए थे, कहीं एनिमी मिल ही नहीं रहे थे। तो फिर पहले देखिए क्या होता है आगे, और वीडियो पूरी देखना, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो हम इधर अपार्टमेंट जा रहे होते हैं, हाँ देखिए यहाँ पे भी बनते मतलब यहाँ पे कुछ नहीं है, बॉट भी नहीं। फिर हम सामने वाले कंपाउंड में जा रहे होते हैं कि क्या पता वहाँ कैंपिंग करने वाले लोग, तो हम वहाँ जा रहे होते हैं। तो यहाँ पे भी कोई नहीं होता, तो हम यहाँ से थोड़ी बग्गी तो वैसे ही हमारे लिए बहुत मन्नत होती है, तो हम डाकिया उठा लेते हैं। और डाकिया उठाते ही एक सामने बॉट भाग रहा है, तो मेरा टीममेट कहता है कि सामने बॉट है, तो इसलिए तो फिर तो हम वैसे ही नहीं जाने देते अपना। और इधर फ्लेयर चली थी, तो हम फ्लेयर पे जा रहे थे, तो सामने बॉट आया था, तो हम कैसे किल छोड़ सकते हैं। वो देखिए सामने फ्लेयर चली हुई थी। और यहाँ आप देखना कि यहाँ एनिमीज के कैसे नशे होते हैं, ये रीच पे सामने एनिमी होते हैं और इनके नशे देखना, मतलब इन्हें ये नहीं पता होता कि इन्हें गोलियां कहाँ से पड़ रही है। मतलब इतने ज़्यादा सस्ते नशे किए होते हैं ना इन्होंने कि इनको ये नहीं पता लगता कि गोलियां पड़ी कहाँ से। देखते रहना। ये देखो उसे अभी तक नहीं पता लगा कि गोलियां पड़ी कहाँ से, वो देखो। मतलब इनके साथ जो स्कैम हुआ ना, मतलब इन्होंने इतने ज़्यादा सस्ते नशे किए हुए थे कि इन्हें पता ही नहीं लगा कि गोलियां पड़ी कहाँ से। तो सामने फ्लेयर चली थी स्क्वाड हाउस में, तो हम वहाँ जाके देखते हैं स्क्वाड हाउस में, लेकिन यहाँ पे कोई एनिमी होते ही नहीं स्क्वाड हाउस में, मतलब कि वो प्लेयर लूट के जा चुके थे। तो हम वहाँ से जब वापस आ रहे होते हैं तो अपार्टमेंट में प्लेयर चलती है, तो यहाँ पे कोई था नहीं। तो जैसे हम बाहर निकलते तो हमें प्लेयर दिखती है अपार्टमेंट, तो हम फिर चलते हैं अपार्टमेंट में उनके प्लेयर लूटने। और यहाँ पे एक सोलो बंदा होता है जो अपार्टमेंट में प्लेयर चलाता है, तो देखना उसमें कितनी देर तक हमारी मुठभेड़ होती है। और यहाँ देखना आप क्या गलत होता है, मतलब कि वो फ्लेयर जब नीचे आ रही होती है ना, तो उसके जो पैराशूट होते हैं ना, उससे वो एनिमी मेरे को दिखा नहीं विंडो पे। यानी जब मैं फायर कर रहा था तो विंडो पे ही खड़ा था वो, लेकिन वो उसके साथ वो आ गया पैराशूट का उतरा, देखो आप। यहाँ पे सोलो बंदा था और पार्किंग देख रहे हो गली की, तो हम ऊपर जा रहे होते हैं। ये देखो, और ये देखो यहाँ पे
वो हमें विंडो पे ये देखो, ये गलत चीज़ हुआ। तो अब इसके यहाँ काफ़ी देर तक मुठभेड़ चली गई। फिर वो जंप करता है नीचे, तो देखोगे इसे कैसे मारते हैं। इसके लिए आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो अब यहाँ से ड्रॉप लूट के चलते हैं फिर। तो हम जाते जाते और यहाँ देखना आप, मतलब क्या ही गलत किया होगा। जो कहते हैं गलत से गलत गेम वो यहाँ होता है। तो यार क्या ही वो आप बन के बैठे होते हैं ना यहाँ पे, वो आप देखना। मतलब कि ऐसे सांप बने होते हैं कि वो फुटस्टेप तक नहीं देते। तो यानी अब हमने सोचा कि वहाँ एनिमी होंगे ड्रॉप पे, तो हम जा रहे होते हैं। तो लेकिन वहाँ देखना आप, मतलब कि क्या ही कैंपिंग हो रही होती है, और यहीं पे हमारे साथ गलत सीन होता है। और हमें बिल्कुल ही नहीं पता था कि यहाँ बंदा आगे लेटा हुआ है ड्रॉप लूट के। तो हम जैसे ही ड्रॉप के पास जाते हैं, साइड से हमारे को MK चलती है। और यहाँ मेरी किस्मत क्या ही अच्छी होती है कि इसकी MK रीलोड तो होती है, लेकिन गलत सीन तो होना ही है। तो देखिए क्या ही गलत है, मतलब कि पीछे से गोलियाँ हमें MK की लगती है, और हम सोचते ये देखो ये MK चलाई इसने, ये देखो ये था गलत। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके